बाहर से आ रही है आवाज। दिखो ना, इधर से दिखो ना, कहाँ से आ रही है आवाज? ये देखो यहीं कहीं से आ रही है। देखो लेपर्ड की आवाज। शीशे भी तो हमारे खुले हुए ना, इसी मारे आवाज क्लियर आ रही है। इधर से आ रही है लेपर्ड की आवाज। को दूसरी इधर से लेपर्ड की आवाज आ रही है भाई। ओके भैया। अच्छा, लग कैसे गई? बस वाले अंधे हैं ना साले। अच्छा वो साइड मार गई हो, आपकी साइड। मैंने इधर को गाड़ी काटी, अब मैं इसमें ठोकूंगा नहीं। आपकी तरह यार आता। आप करते हो, आपके कमेंट पढ़े हैं कि भाई बच्ची को मत ले जाया करो हॉन्टेड जगह पर, तो बिल्कुल भी नहीं। थोड़ा सा उन बातों। अच्छा पानी पीने। ओहो। पर कभी मतलब ऐसा नहीं कि बम पे मतलब जो उसने वार किया हो, अच्छा वार कर देगा बात है वो। कर देगा, सामने आ गया। उसका ये कारण अगर हम यहाँ पे रुकते हैं तो वो तो वार कर सकता है हम पे। कर देता है। जानवर होता है तो बहुत जल्द करेगा, जैसा कुत्ता।